मित्रों, मेरे भाई और बहनों, मैं 125 करोड़ देशवासियों से पूछना चाहता हूँ, भैया आज तक के राजनीति वालों ने अरे बहुत लोगों ने मुझे कमेंट की कि भैया आप जो नरेंद्र मोदी जी पर वीडियो बनाते हैं वो तो हमें अच्छा नहीं लगता भैया। लेकिन भाइयों, मैं आप सब 125 करोड़ देशवासियों से कहना चाहता हूँ कि भैया हमारे दिल में भी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के वास्ते बहुत इज्जत है, हम उनका आदर करते हैं। लेकिन भैया ये वीडियो सिर्फ लोगों के मनोरंजन के लिए बनाई जाती है, इसका उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं। और ये वीडियो भी आप पूरा देख लीजिएगा भैया। और मित्रों, मेरे भाई और बहनों, मैं 125 करोड़ देशवासियों से पूछना चाहता हूँ, भैया आज तक के राजनीति वालों ने आपके परिवार का कोई ख्याल रखा? नहीं रखा। भाई और बहनों, आपके मित्रों, आपके बीवी को किसने देखा? आपके बच्चों को किसने देखा? नहीं देखा। आपकी बीवी को देखा? मैं देखूंगा। भाई और बहनों, मैं लड़ाई लड़ रहा हूँ, मेरा क्या उखाड़ लेंगे भाई। अरे हम फकीर आदमी ठहरे, झोला लेके निकल पड़ेंगे जी। मेरे भाई और बहनों, कल रात 8 बजे, घबराए नहीं, कुछ बदलने वाला नहीं है। कल रात 8 बजे मैं टीवी देख रहा था। कल रात 9:30 बजे मुझे चाइना के राष्ट्रपति शी जिनपिंग जी का फोन आया।